तो देखिए दोस्तों, ये है आईफोन 13 प्रो। ये हमारे पास आया है अपडेट होने के बाद वाइट डिस्प्ले होके। तो मैंने चेक किया तो ये डिस्प्ले चेंज करने का कोई ज़रूरत नहीं, ये हमको बहुत बढ़िया से फिक्स कर सकता है। तो आप लाइव देख सकते हैं। मैंने एक छोटा सा टूल लिया, ये टूल क्या है मैं बाद में बताऊंगा। और उसके बाद मैं डिस्प्ले का जो टेस्ट पॉइंट है वहाँ पे रख के एकदम शॉक देने का टाइप पे तुमको देख सकता। अभी देखो, टैणाओ, हमारा डिस्प्ले आ गया दोस्तों। देखो, एक बार धोखा खा चुका हूँ, दोबारा नहीं खाऊंगा। डिश डिश टैणाओ।